महाराष्ट्र के लोनेवाला में स्थित बुशी डैम में सैलाब का वो तांडव है जिसने हर किसी के दिल में दहशत पैदा कर दी है। 1 सेकंड के इस वायरल वीडियो में आप देख सकते हैं कि बुशी डैम में पानी ओवरफ्लो होने की वजह से बेहद खतरनाक तरीके से बह रहा है। वायरल वीडियो में दावा किया जा रहा है कि बुशी डैम में मानसूनी बारिश मौसमी दस्तक लेकर आई है। इस भीषण जलधारा में 6 पर्यटक फंस गए थे जिन्हें बड़ी मुश्किल से निकाला गया। वायरल वीडियो को गौर से देखने पर आपको दिखाई देगा कि 2 जगह पर पर्यटक बुशी डैम के सैलाब में फंसे हुए हैं, जो बड़ी मुश्किल से खुद को बीच सैलाब में रोके हुए हैं, जबकि बुशी डैम के किनारे पर बनी दुकानों पर लोग खड़े होकर उन